They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone. In Jaglot, leaving for Gilgit. ये है जगलोट का बाज़ार, PSO पंप। जगलोट का बाज़ार मैं कह रहा हूँ आपको दिखाया जाए। अच्छा बाज़ार है, यहाँ पर ठंड है इस वक्त। This is Composite Ordnance Depot, Jaglot. YBR और ये रुक है जगलोट की। 3 व्हील्स मेन, यहाँ पर आर्मी का एरिया है ज़्यादातर यहाँ पर जगलोट में। एंड यप, सब आर्मी का एरिया। नेवर क्विट, नेवर एवर। ये रोड कंटिन्यू हो रहा है, कार्यक्रम हाईवे वाला। एंड ज़बरदस्त रोड बना हुआ है। लैंड स्लाइडिंग होती है यहाँ पे भी। सामने देखिए पहाड़ पर बर्फ है, ऊपर बादल है, वहाँ पे प्रोबेबली बारिश हो रही होगी। नीचे रिवर देख लें, परतप पुल नीचे है, परतप पुल। जंक्शन ऑफ द वर्ल्ड 3 हाईएस्ट माउंटेन रेंजेस। Go. हंजा के लिए सीधा और स्कर्दो के लिए राइट फ्रॉम ओवर हियर। गुड। ये मोटरवे ही है, समझ लें आप, ज़िग-ज़ैग मोटरवे पहाड़ों के दरमियान। हवा गर्म ठंडी हो रही है जैसे जैसे हम क्रॉस करते जा रहे हैं। Just enjoy this beautiful piece of nature. माशाल्लाह, खूबसूरत। चिलार से आगे राईकोट व्यूअर्स यहाँ पे रुके हैं, पानी शानी पिए यहाँ पे बाइक पे। अस्सलाम वालेकुम। कैसे, ये कौन सी जगह? ये पड़ी बंगला। यहाँ से गिलगित कितना रह गया? ये कोई 20 मिनट का सफ़र है। बस 20 मिनट का रह गया। अच्छा, यहाँ पे हवा भी गर्म ठंडी हो रही है, ये पहाड़ की बैक साइड है। वो जो जिस एंगल से पहाड़ से लग के आ रही है वो, हाँ, फुल टाइम माहौल है, बड़े बड़े पहाड़ है यहाँ पे, ज़बरदस्त किस्म के। यहाँ पे 3 पहाड़ी भी मिल जाए। वो मैंने एक वो जो सामने नजर आ रहे हैं ना, टॉप पे पीछे, हाँ वो पीछे नंगा पर्वत कहते हैं उसको। हाँ, एक वो पहाड़ है, एक ये पहाड़। हाँ। ये जाके मिल के आपको आगे जाके वो चतराल बॉर्डर तक लग जाता है। गुड। पड़ी बंगला पीछे हमने क्रॉस की और ये पार्क चाइना पड़ी टनल है। ओ कूल यार, यहाँ पे तो हमारी एलईडीज भी फारग हैं। फुल लाइट चलाई हुई थी मैंने एलईडीज के साथ। गिलगिट यहाँ से रह गए तकरीबन 10-12 मिनट का रास्ते का, ऑलमोस्ट नियर गिलगित। एंड इट्स टू हॉट आउटसाइड, बहुत गर्मी। पहाड़ियाँ देखिए, सॉरी व्यूअर्स, यहाँ से सीधा जा रहा है गिलगित का रास्ता। Viewers about to enter Gilgit. चेक पॉइंट है इसकी, यहाँ से शुरू है गिलगित।
We made it to Gilgit, mashallah. And the road and path is gonna go on and on. Bazaar Gilgit ka. Market Gilgit ki. Right left पर तो आज की वीडियो इधर ही एंड करते हैं। गिलगित बल्दिस्तान असेंबली, ओके। I'm standing outside waiting for my other partner, group member। टायरों की हवा चेक कर लूँ, ठीक है, गुड। स्टिक हाउस। और आज कैरी ऑन करना है यहीं से आगे। लुक्स गुड। यहाँ पर गर्मी काफ़ी है वैसे, इट्स टू हॉट राइट ओवर हियर। कारपेट्स नज़र आ रही हैं सामने, शॉप्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, और बहुत अच्छी जगह है, यानी कि पहाड़ों के बिल्कुल दामन में ओपन ये जगह है, रियली गुड। ओके, तो हमने एक स्टॉप लिया यहाँ पे खाने का गिलगित में। बहुत शदीद गर्मी है यहाँ पे, और आगे अब हमारा प्लान है आगे का। आप लोगों को तो पता चल गया होगा कि आप टाइटल देख रहे हैं, वी डोंट नो करंट सिचुएशन में। खाना खाते हैं, देन यहाँ से निकलते हैं आगे, और रास्ते में अपडेट करता हूँ आपको मैं। होटल इज़ रियली गुड। व्यू तो यहाँ पे साहब इज़ रियली टायर्ड। इस जगह का नाम क्या है सर? ये गिलगित जुटियाल है। जुटियाल ये पब्लिक जोन। ओके ओके। स्टे किया, बाइक से हमारी बाइक खड़ी है। सो यस, दैट्स ऑल।